पापा मुझे डॉल वापस कर दो। इसके साथ मैं खेलूंगा। नहीं, मैं खेलूंगी। मैं ये डॉल तुम्हें नहीं दूंगा। आपको देनी होगी, नहीं तो मैं नाराज हो जाऊंगी और यहाँ पर जोर जोर से रोऊंगी। जाओ, मैं तुम्हें नहीं दूंगा। अरे ये पागल बच्ची कहाँ चली गई? यहीं पर तो थी। तुम यहाँ पर मिट्टी के साथ क्यों खेल रही हो? हाँ, और मैं क्या करूँ? चलो आप भी मेरे साथ खेलो। आपने मुझे डॉल नहीं दी, इसलिए मैं मिट्टी के साथ खेल रही हूँ। यार ये चाबी बहुत टाइम से निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, निकल नहीं रही। अरे लकड़ी तो नीचे गिर गई। चलो मैं आपको उठा कर देती हूँ। पापा ये लो लकड़ी। थैंक यू बेटा, तुमने मेरी बहुत बड़ी हेल्प कर दी। प्लीज इस फोटो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो।